आपके पास Realme 14 सीरीज़ का कोई सा भी फ़ोन है तो यहाँ पे आप बैकग्राउंड नॉइज़ प्रॉब्लम कैसे फिक्स कर सकते हैं। इनकमिंग कॉल में अगर बैकग्राउंड नॉइज़ ज़्यादा आती है उसको रिड्यूस करने के लिए आप डायलर पे जाएंगे, इस टाइप से ऑप्शन आएगा। थ्री डॉट पे जाके सेटिंग पे क्लिक कर लेंगे, एक्सेसिबिलिटी पे क्लिक कर लेंगे और यहाँ पे नॉइज़ रिडक्शन को ऑन करके रखेंगे। बाय डिफ़ॉल्ट अगर ये बंद है तो आप इसे ऑन करके रखेंगे तो यहाँ पे जो भी बैकग्राउंड में छोटी मोटी नॉइज़ होती है उसको सप्रेस कर लेता है, मतलब बहुत कम कर देता है। और जो ख़त्म करने लायक है उसको तो बिल्कुल कम ही कर देता है, बंद कर देता है। सिर्फ आपकी क्लियर एंड क्रिस्टल वॉइस सामने वाले को जारी होती है, ऑडियो में क्लियरिटी आती है। इसके बाद बैक कर लेंगे। तो ऐसे करके आप नॉइज़ प्रॉब्लम को फिक्स कर सकते हैं। आई होप ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।